इस तरह से गाइस सारा नट को आपको खोल लेना है। तो चलिए हम सारा नट को खोल लेते हैं और डिस्क को बाहर निकालते हैं। डिस्क प्लेट खोलने के बाद गाइस अब हम आप लोग को बताते हैं कि नॉइस को रिमूव किस तरह से करना है। जो साउंड का प्रॉब्लम आ रहा था गाइस डिस्क से, उसे आपको रिमूव किस तरह से करना है गाइस। डिस्क बॉक्स को भी आपको खोल लेना है। चिरा पिन को इस तरह से आपको बाहर निकालना। देखिए चिरा पिन बाहर आ चुका है। उसके बाद आपको क्या करना है, डिस्क प्लेट जो देख रहे हैं गाइस, इसे आपको इस तरह से पकड़ना है और इस तरह से आपको, जैसा कि गाइस हम दोनों ही डिस्क प्लेट को रफ कर दिए जैसा कि आप देख पा रहे हैं। सो गाइस क्या आपका साइकिल का डिस्क ब्रेक में नॉइस का प्रॉब्लम आता है, साउंड का प्रॉब्लम आता है, तो आज जो है गाइस अगर आप ये वीडियो को पूरा कंप्लीट देख लेते हैं, आपका साइकिल का जो डिस्क ब्रेक है गाइस उसमें ना साउंड का प्रॉब्लम आएगा ना अदर कोई ऐसा प्रॉब्लम होगा और ब्रेक भी आपका सही से वर्क करेगा, सही से काम करेगा। जी हाँ गाइस, तो वीडियो को पूरा कंप्लीट जरूर देखें और किस प्रोसेस के साथ में कैसे डिस्क ब्रेक का साउंड को क्लियर करना है, रिमूव करना है, जो कि कभी भी साउंड का प्रॉब्लम नहीं आएगा आपका साइकिल का डिस्क ब्रेक में, तो आप आसानी से कर सकते हैं गाइस, कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा। तो चलिए आप लोग का ज़्यादा समय वेस्ट करते हुए और अच्छे से स्टेप बाय स्टेप आप लोग को बताते हैं कैसे क्या करना है। पहले आपको क्या करना है गाइस, फ्रंट डिस्क ब्रेक में आपका नॉइस का प्रॉब्लम आ रहा है, साउंड का प्रॉब्लम आ रहा है, या फिर आपका रियर डिस्क ब्रेक में नॉइस का प्रॉब्लम आ रहा है या फिर साउंड का प्रॉब्लम आ रहा है, दोनों में से जो भी आपका व्हील में आ रहा है गाइस, तो वो व्हील को आपको सबसे पहले खोल लेना है। हम फ्रंट व्हील को खोलने वाले हैं और आप लोग को बताने वाले हैं, क्योंकि हमारा फ्रंट व्हील में जो है नॉइस का प्रॉब्लम आ रहा है। तो चलिए हम आपको सबसे पहले फ्रंट व्हील का साउंड को सुनाते हैं, किस तरह का साउंड आ रहा है। जैसा कि गाइस साउंड सुने गाइस डिस्क ब्रेक का कितना ज़्यादा बेकार साउंड आ रहा था गाइस, यानी बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम होता है अगर इस तरह का साउंड आता है, यानी बहुत ही ज़्यादा बेकार लगता है। चलिए अब कैसे साउंड को रिमूव करना है आप लोग को अच्छे से बताते हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना है गाइस, चक्का को खोल लेना है। ठीक है गाइस, तो चलिए हम फटाफट चक्का को पहले खोल लेते, फिर आप लोग को आगे बताते हैं। साइकिल को इस तरह से उलट लेना है, ज़्यादा सुविधा होगा गाइस। उसके बाद गाइस 14-15 नंबर का आपको रिंग स्पैनर लेना है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं गाइस, ये आपका 14-15 नंबर का रिंग स्पैनर है। इस तरह से गाइस दोनों साइड का हाफ एक्सल नट को खोल लेना है। नट को खोलने के बाद इस तरह से चक्का आपका बाहर आ जाएगा। चक्का खोल लेने के बाद आपको क्या करना है गाइस, ये जो डिस्क प्लेट आप देख रहे हैं, ठीक है, तो ये डिस्क प्लेट को आपको खोल लेना है। डिस्क प्लेट कैसे खुलेगा गाइस आप लोग को बताते हैं। ये जो नट आप देख रहे हैं डिस्क में लगा हुआ है, ये नट जो है गाइस आपको 4 mm एलन की स्पैनर से खुलेगा। तो 4 mm एलन की स्पैनर आपको ले लेना है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। तो 4 mm एलन की स्पैनर लेने के बाद इस तरह से आपको खोलना है। ये जो डिस्क में जो नट लगा हुआ होता है गाइस, तो ये नट का जो थ्रेड होता है गाइस वो आपका सीधा थ्रेड होता है। ठीक है गाइस, तो इस तरह से आपको खोल लेना है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं हम खोल रहे हैं। ठीक है गाइस, इस तरह से गाइस सारा नट को आपको खोल लेना है। तो चलिए हम सारा नट को खोल लेते हैं और डिस्क को बाहर निकालते हैं। ठीक है, उसके बाद फिर आप लोग को आगे बताते हैं। इस तरह से गाइस आपको सारा नट को खोल लेना है, जैसा कि देख पा रहे हैं। डिस्क प्लेट देखिए गाइस हमारा बाहर आ चुका है। ठीक है गाइस, इस तरह से आपको ध्यान रखना। ठीक है गाइस, डिस्क प्लेट जब आप खोलेंगे गाइस, तो डिस्क प्लेट खोलने टाइम ये चीज़ का आपको ध्यान देना। ठीक है, ये आपका बाहर साइड का हिस्सा हो गया डिस्क प्लेट का, ये आपका अंदर साइड का हिस्सा हो गया, जैसा कि इसमें आप दागी देख पा रहे हैं गाइस। ठीक है, तो इसे आपको क्या करना है, इस तरह में कोई भी एक आपको यहाँ पर ही दागी वगैरह दे देना, ताकि आपको मालूम रहे कि ये बाहर साइड का प्लेट है, इस तरह से फिट होगा। ठीक है गाइस, फिट करने टाइम ये आपका प्रॉब्लम ना करे। डिस्क प्लेट खोलने के बाद गाइस अब हम आप लोग को बताते हैं कि नॉइस को रिमूव किस तरह से करना है। जो साउंड का प्रॉब्लम आ रहा था गाइस डिस्क से, उसे आपको रिमूव किस तरह से करना है गाइस। सबसे पहले आप लोग को हम एक चीज़ बताना चाहेंगे गाइस, डिस्क में जो नॉइस का प्रॉब्लम आता है गाइस, साउंड का जो प्रॉब्लम आता है, वो आपका ऑयलिंग का वजह से आता है। ठीक है गाइस, अगर आप पूरा साइकिल में ऑयलिंग मेंटेनेंस का ध्यान देते हैं तो बहुत ही अच्छी बात है, अगर नहीं देते हैं तो ऑयलिंग मेंटेनेंस का ध्यान दें। गियर साइकिल में कैसे ऑयलिंग किया जाता है गाइस, इस पर हम वीडियो बना चुके हैं, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। चलिए बात कर लेते हैं डिस्क ब्रेक का। तो डिस्क ब्रेक में जो नॉइस का प्रॉब्लम आता है गाइस, साउंड का प्रॉब्लम आता है, वो आपका ऑयलिंग का वजह से आता है। जब भी आप अपना साइकिल में ऑयलिंग करते हैं तो डिस्क ब्रेक में कभी भी ऑयलिंग ना करें। डिस्क ब्रेक में ऑयलिंग करने का प्रोसेस कुछ अलग होता है गाइस, उस पर भी हम वीडियो बनाए हुए हैं, आपको डिस्क्रिप्शन में वीडियो मिल जाएगा। तो डिस्क ब्रेक में आपको कभी भी ऑयलिंग नहीं करना है। अगर ऑयलिंग करते भी हैं तो माइनर ऑयलिंग करना है। तो आप लोग को आगे हम यही वीडियो में बता देंगे डिस्क ब्रेक में किस तरह से ऑयलिंग करना है। तो ऑयलिंग का वजह से गाइस डिस्क ब्रेक में नॉइस का प्रॉब्लम आता है, साउंड का प्रॉब्लम आता है, जो कि गाइस जब आप ऑयलिंग कर देते हैं डिस्क ब्रेक में, तो इसमें क्या होता है कि ये जो प्लेट आप देख पा रहे हैं गाइस, प्लेट के जो साइड में जहाँ पर ये डिस्क काम करता है गाइस, ब्रेक जहाँ पर ये काम करता है, तो यहाँ पर जो है गाइस पूरा ऑयल से आपको डस्ट से बैठ जाता है। ठीक है गाइस, ऑयल आपका आ जाता है। ऑयल आने की वजह से जो है आपका डिस्क पैड भी स्लिप करेगा, डिस्क भी सही से
वर्क नहीं करेगा, ब्रेक भी सही से आपका काम नहीं करेगा। जब आप साइकिलिंग करेंगे तो ब्रेक भी आपका स्लिप बताएगा और बहुत ज़्यादा नॉइज़ का प्रॉब्लम आएगा गाइस, जैसा कि हम आप लोग को सुनाए, ठीक है गाइस। उसके बाद गाइस एक और जो प्रॉब्लम आता है नॉइज़ का, साउंड का डिस्क ब्रेक में, विदाउट ऑयलिंग का भी आता है। कोई बाय द वे साइकिल में ही ये प्रॉब्लम देखने को आपको मिलेगा। वो किस वजह से आता है गाइस, जब आप साइकिलिंग करते हैं धूल मिट्टी कचड़ा वगैरह या फिर कादो वगैरह डिस्क में जब लग जाता है गाइस, ठीक है, जब आप मिट्टी इलाका में जब आप साइकिल राइड करते हैं उसके वजह से भी साउंड का प्रॉब्लम आता है। तो अब चलिए हम आप लोग को बताते हैं साउंड को रिमूव किस तरह से करना है। ज़्यादा करके जो ऑयलिंग का होता है गाइस, ठीक है, अगर आपका डिस्क में ऑयल लग जाता है, ऑयल लगने के बाद भी गाइस आप ऑयल को रिमूव कर देते हैं। इससे पहले हम एक वीडियो बनाए थे गाइस, उसमें हम अच्छे से बताए थे, ठीक है गाइस। लेकिन कुछ भाई का हमारे पास कमेंट ऐसा आया था कि भाई एक दिन के बाद फिर साउंड का प्रॉब्लम आ जा रहा है, नॉइस का प्रॉब्लम आ जा रहा है, ऐसा क्यों? तो गाइस बताना चाहेंगे, वही चीज़ का हम सोल्यूशन लेके आए हैं और आप लोग को अच्छे से बताते हैं। अगर आप ये प्रोसेस को कर लेते हैं तो आपका साइकिल का डिस्क ब्रेक में नॉइस का प्रॉब्लम, साउंड का प्रॉब्लम हमेशा के लिए क्लियर हो जाएगा, रिमूव हो जाएगा और कभी भी फिर नॉइस का प्रॉब्लम, साउंड का प्रॉब्लम नहीं आएगा। जिस तरह से बता रहे हैं इस तरह से कर लेना है। तो अभी जिस तरह से हम आपको बताएंगे इस व्हील को खोल लेना है, व्हील को खोलने के बाद इस तरह से डिस्क प्लेट को खोल लेना है, ठीक है गाइस, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। इसके बाद क्या करना गाइस, चलिए आप लोग को आगे बताते हैं। लेकिन गाइस डिस्क ब्रेक जब आप खोल रहे हैं तो आपको फ्रंट एंड बैक का ये चीज़ का ध्यान देना गाइस, ठीक है। तो ये आपका ऑपोजिट साइड में इस तरह से लगा हुआ था, तो ये चीज़ का आपको ध्यान देना, कोई भी दागी वगैरह पहले आपको दे देना है। जैसा कि गाइस डिस्क प्लेट में आप देख पा रहे हैं, तो इसमें हम जो एक स्क्रू लगा दिए हैं, ठीक है गाइस। ये जिधर नट टाइट है गाइस ये आपका सामने की ओर हो गया और जिधर आपका नट अंदर की ओर प्रेस किया होगा ये आपका बैक साइड हो गया, ठीक है गाइस। ये आपका बैक साइड हो गया, ये आपका फ्रंट साइड हो गया। तो इससे हमको अंदाजा हो जाएगा। अब चलिए गाइस आपको क्या करना है बताते हैं। 5 mm का एलेंकी लेना है गाइस। उसके बाद क्या करना है, ये जो डिस्क बॉक्स आप देख रहे हैं, तो डिस्क बॉक्स में भी ऑयलिंग चला जाता है गाइस। आप जो ऑयलिंग करते हैं वो डिस्क बॉक्स में ही करते हैं, तो डिस्क बॉक्स को भी आपको खोल लेना है, ठीक है। तो 5 mm एलेंकी लेने के बाद आपको डिस्क बॉक्स को अच्छे से खोलना है गाइस। जिस तरह से हम आपको खोलते हुए बता रहे गाइस, इसी तरह से खोलना है और इसी तरह से फिट करना, कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा आपका डिस्क ब्रेक में गाइस, ठीक है। तो इस तरह से आपको 5 mm एलेंकी लेने के बाद इस तरह से आपको खोल लेना है। तो चलिए हम फटाफट खोल लेते हैं और फिर आप लोग को आगे बताते हैं। डिस्क बॉक्स का जो नट है गाइस जो खोले थे उसको आपको डिस्क बॉक्स में इसी तरह फंसा देना ताकि गुम ना हो जाए, या फिर कोई आप अच्छा जगह में रख सकते हैं। उसके बाद गाइस क्या करना है, डिस्क पैड को आपको खोल लेना है। तो किसी में गाइस रिपीट लगा हुआ रहेगा और किसी में आपको नट लगा हुआ रहेगा। तो ये अपोजिट साइड से आप नट को खोल सकते हैं, ठीक है। तो ये जो रिपीट आप देख रहे हैं गाइस, तो ये रिपीट को आपको आराम से खोल लेना है इस तरह से। देखिए तोता प्लायर ले लेना है, ठीक है, अच्छे से एकदम आपका जो है आराम से इस तरह से करें, आपका खुल जाएगा। सो गाइस इस तरह से आपको करना है। तो देखिए रिपीट जो है आपका सीधा हो चुका है, ठीक है। रिपीट को एकदम अच्छे से आपको मिला लेना है, ठीक है। जैसा कि आप देख पा रहे हैं रिपीट को हम मिला लिए हैं, ठीक है। इसे चीरा पिन भी बोलते हैं, ठीक है। तो चीरा पिन को जो हम अच्छे से मिला लिए हैं, उसके बाद जो है चीरा पिन को इस तरह से आपको बाहर निकालना। देखिए चीरा पिन बाहर आ चुका है। उसके बाद आपको क्या करना है, डिस्क पैड जो देख रहे हैं गाइस, इसे आपको इस तरह से पकड़ना है और इस तरह से आपको जो है निकाल लेना, जैसा कि देख पा रहे हैं। तो देखिए हमारा डिस्क पैड जो है बाहर आ चुका है गाइस, ठीक है। और एक चीज़ हम आपको दिखाते हैं, डिस्क पैड आप आराम से फिट कर सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं है गाइस। डिस्क पैड जब आप खोलेंगे गाइस, ठीक है, डिस्क पैड जब आप खोल के बॉक्स से बाहर निकालेंगे तो उस टाइम आपको ध्यान देना है डिस्क पैड कौन वाला राइट है कौन वाला लेफ्ट है, ठीक है गाइस। इस तरह से आपको ध्यान दे देना है, तो दोनों ही आपको अलग अलग दिखेगा। तो इस तरह से आपको फिट करने टाइम में भी ध्यान देना है गाइस, ठीक है, लेफ्ट एंड राइट, तभी आपका अच्छे से फिट होगा, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा। क्योंकि गाइस डिस्क पैड क्या होता है कि वो आपका घिसता है, ठीक है। तो एक लेवल में घिसने के बाद यहाँ पर ही जो घाट बन जाता है, ठीक है गाइस, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। डिस्क पैड जब आप खोलेंगे गाइस तो डिस्क पैड में बहुत ही ज़्यादा ऑयल लगा हुआ रहेगा और डिस्क बॉक्स में भी रहेगा। तो चलिए अच्छे से वॉश करना है, ठीक है, डिस्क पैड को और डिस्क बॉक्स को और डिस्क प्लेट को, ठीक है गाइस। तो चलिए हम अच्छे से तीनों चीज़ को वॉश करते हैं। इसके बाद क्या प्रोसेस रहेगा आप लोग को आगे बताते हैं।